अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? मैं माशाल्लाह से अच्छी हूँ। उम्मीद करते हो आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे। तो देखो ना फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पे बारिश कितनी हो रही है। इतने दिन से बारिश हो रही थी, कल से धूप निकली थी, आज फिर बारिश होने लगी। सुबह 6 बजे हम सो के उठे थे, बारिश नहीं हो रही थी। और अभी दोबारा मतलब हम सो जाते हैं ना, रीबा को स्कूल भेज के हम दोबारा सो जाते हैं। तो देखो उठे तो बहुत तेज़ बारिश हो रही है। देखो कितनी तेज़ बारिश हो रही है, बहुत तेज़ हो रही बारिश। इतने दिन से बारिश हो रही थी और सिर्फ कल धूप निकली थी बस, और अभी फिर बारिश होने लगी। चलो जा रहे थे, अभी सो के उठे, जा रहे अब चाय वाय बनाएंगे, जाकर पियेंगे। चलो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।